अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। असल में ये पहली वीडियो है मेरी। तो ये एक फ़िशिंग व्लॉग था जिसका मैंने इंट्रो शूट नहीं किया था और पूरे व्लॉग में कहीं पे बात नहीं करी थी। तो इसी वजह से मैंने सोचा कि इसको भी इसी दिन, आज के दिन कवर किया जाए ताकि ये वीडियो मेरी कंप्लीट हो, ताकि अपलोड की जाए। क्योंकि ये 2 हफ्ते पहले मैंने रिकॉर्ड कर ली थी, लेकिन इसका इंट्रो मैंने शूट नहीं किया था। तो सबसे पहले मैं इंट्रो बताता हूँ यार, क्या कहते हैं, मैं कौन हूँ, क्या है। तो मेरा नाम मोबा सलीम है और आप लोग मेरा जो चैनल देख रहे हैं वो मोबा सलीम 2.0 इस वक्त इस चैनल का नाम यही है। तो फिशिंग व्लॉग का सीन ये हुआ भाई कि सुबह में मैं 8 बजे उठा हस्बे मामूल। तो हमारे जो रियाज भाई हैं उनकी कॉल आई। उन्होंने मुझे बोला कि यार भाई फिशिंग का सीन है और मछली खानी है। तो असल में मेरा प्लान कुछ अलग था। तो मैंने बोला यार नहीं यार, मैं क्या कहते हैं फिशिंग तो नहीं करूँगा। तो फिर मेरे दिमाग में आया, मैंने बोला यार क्यों ना हम इसको व्लॉग करते हैं। अब व्लॉग करना था, मैंने पूरा व्लॉग इसको कवर किया, वीडियो बनाई इसके ऊपर। और फिर अब आप देखेंगे क्या कहते हैं, मैंने फ़िशिंग नहीं करी और वहाँ पे मछली लगी भी नहीं इतनी ज़्यादा, लेकिन पूरी वीडियो को व्लॉग करा है। और उसके बाद ये पूरी वीडियो आप लोग एंजॉय करें, कैसे लगी है फिर कमेंट में ज़रूर बताइएगा।